आज मैं आपको बताने वाला हूं कि बॉलीवुड में साउंड इफ़ेक्ट कैसे बनाए जाते हैं। नंबर 3 पर आते हैं पटाखे, जो हम सब मूवीज़ में देखते हैं। तो असल में एक बलून के ऊपर कार चढ़ाने के बाद बनते हैं। तो नंबर 3 पर हम देखने वाले हैं कि घोड़ों की आवाज़ कैसे रिकॉर्ड की जाती है। घोड़े की आवाज़ पत्थरों को घास के ऊपर पीटने से निकलती है। तो नंबर 1 पर आती है फटने की आवाज़, और ये फटने की आवाज़ कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है।